मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ। कुछ दिनों से बरसाती मौसम में मेरी कंपनी के ट्रक ड्राइवर्स गायब हो रहे हैं। एक दिन बारिश हो रही थी और अचानक एक आदमी ने मेरे ऊपर हमला कर दिया। उससे जैसे तैसे बचकर मैं ट्रक में गया और मैंने पुलिस को कॉल कर दिया। पुलिस ने उसे जल्द ही अरेस्ट किया और पता चला कि सभी किडनैपिंग के पीछे इसी का हाथ है। उसने बताया कि 10 साल पहले उसके डैड की मौत एक ट्रक ड्राइवर की गलती से हो गई, जिस वजह से वो अपना बदला पूरा कर रहा है। फिर वो पुलिस ऑफिसर्स को अपने घर के बेसमेंट में ले गया, जहाँ उसने सभी ट्रक ड्राइवर्स की लाश को एक सरिये से टांग रखा था।